हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं नीतीश कुमार स्वागत करता हूं फिर से अपने इस चैनल मैनमेटेक हिंदी में। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए फिर से एक अनबॉक्सिंग। इस बार जो अनबॉक्सिंग होने वाली है ये यूबोन विंगा जो है कंपनी की तरफ से एक बहुत ही फास्ट चार्जिंग डेटा केबल की होने वाली है। तो चलिए समय ना गंवाते हुए करते हैं इसकी प्रॉपर रिव्यू प्लस अनबॉक्सिंग और देखते हैं क्या है इसमें कुछ खास। देख सकते हैं कुछ इस टाइप से डब्बा पैकिंग में आता है। ये डिज़ाइन कितना बढ़िया फैंसी लुक है, कितनी बढ़िया डिज़ाइन है। अगर आप दुकानदार है लेके इसे दुकान में सजाते हैं तो एक अच्छा फील आएगा। अगर आप वैसे एक चीज़ पीस लेना चाहते हैं एज ए रिटेलर, आपके पास प्रॉब्लम है मोबाइल डेटा केबल में, तो भी आप इसे ले सकते हैं क्योंकि क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम होने वाली है। पैकिंग ही देखिए कितनी जानदार है। जब पैकिंग इतनी जानदार है तो क्वालिटी तो होगी जानदार। देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे विंगा जो है लाइफस्टाइल एक्सेसरीज प्रीमियम सीरीज प्योर कॉपर केबल है। तो ये प्योर कॉपर वाली केबल होने वाला है। प्योर कॉपर केबल होने से फ़ायदा ये मिलता है हमें कि चार्जिंग काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है और काफ़ी बढ़िया होती है और जल्दी ख़राब नहीं होता और लाइट जो होता है स्टेबल रहता है और बहुत फास्ट चार्जिंग होती है। और यहाँ पे देखिए डाटा केबल पे विंगा जो लिखा है, जो मॉडल नंबर है WR667 है और इसकी जो आउटपुट है 3.4 एम्पेयर की माइक्रो यूएसबी डेटा केबल है। आउटपुट इसकी 3.4 एम्पेयर की होने वाली है। यहाँ पे देखिए जैसे कि लिखा हुआ है यहाँ पे यूबोन प्रोडक्ट, जैसे कि मैंने कहा था विंगा जो है यूबोन प्रोडक्ट यूबोन का ही है। तो यहाँ पे लिखा और उसमें सबसे खास बात है ये मेक इन इंडिया है। यहाँ पे लिखा हुआ है प्राउडली मेक इन इंडिया। अगर यहीं साइड पे स्पेक्स की बात की जाए तो क्या क्या लिखा हुआ है, इसमें जो डाटा ट्रांसफ़र है हाई क्वालिटी वायर है, 3.4 एम्पेयर चार्जिंग डाटा ट्रांसफ़र चार्जिंग वगैरह का जो आउटपुट है 3.4 एम्पेयर का मिलेगा। बैक साइड की बात की जाए तो बाकी सारे कंटेंट यहाँ पे मेंशन है। और इसकी प्राइस की बात की जाए तो देख सकते हैं यहाँ पर मेंशन है 599 इसकी प्राइस है। और एड्रेस वगैरह जो भी है इसकी मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी की कस्टमर केयर A to Z चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। आप देखना चाहते हैं देख सकते हैं। चलिए जल्दी से समय ना गवाते हुए डाटा केबल निकालते हैं, देखते हैं क्या क्वालिटी होने वाली है, किस पैकिंग में आती है। तो ये हमारी कुछ स्टेप से पैकिंग में रहती है, थैली रैपर पैकिंग में रहेगी डब्बे के अंदर। तो इसको हम इजीली रिमूव हटाते हैं, उसके बाद इसे निकालते हैं। देखिए कुछ स्टेप से रहेगा अपना डाटा केबल। ये इसे ओपन करते हैं, स्टेप से ओपन होगी हमारी। अब इसमें देखते हैं क्या क्या खास बात है इसमें होने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी बात करें जाए हमारे यूएसबी की, तो देखिए इस टाइप से ऑरेंज कलर में होने वाला है, जैसे ऑरेंज यहाँ पे कलर है। प्लस ये मेटल में है, यहाँ पे लिखा हुआ है विंगा जो है ये मेटेलिक है, यहाँ पे मेटल से है। ये जो पार्ट है इसका टोटली मेटल है। तो ये मेटल होने के कारण काफ़ी ज़्यादा इसकी ग्रिप मजबूत है। यहाँ पे अगर आप यहाँ से चाहेंगे तोड़ना तो ये कभी नहीं टूटेगी। और इसकी यहाँ पे जॉइंट की बात की जाए तो जॉइंट भी काफ़ी ज़्यादा हैवी है क्योंकि जो इसकी वायरिंग है PVC वायरिंग में है और काफ़ी बढ़िया मोटी वायरिंग है, हल्के में नहीं है, काफ़ी बढ़िया मजबूत वायरिंग है। चलिए हम इसके आगे चल के बात करें तो वायरिंग काफ़ी ज़्यादा देख सकते हैं मोटा है और काफ़ी ज़्यादा हैवी होने वाला है क्योंकि ये 3.4 एम्पेयर है। तो ऑब्वियस सी बात है कि फास्ट चार्जिंग होगी और फास्ट होगी तो हमें इसमें मटेरियल अच्छा यूज करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें इसमें हैं। चलिए इसके मॉडल नंबर की बात की जाए तो मॉडल नंबर जो है यहाँ पे जैसे आपका WR667 था वो है WR667। और विंगा जो है यूबोन प्रोडक्ट यहाँ पे स्टिकर पे मेंशन है। प्लस इसमें यहाँ पे डेट भी मेंशन है, जैसे कि ये वारंटी वाली प्रोडक्ट है तो 7/21 इसकी डेट मेंशन है, यानी कि ये 6 मंथ की वारंटी में आती होगी, 6 महीने की वारंटी में आती है। लेंथ की बात की जाए तो प्रॉपर 1 मीटर की लेंथ होने वाली है, प्रॉपर 1 मीटर की लेंथ है। और यूएसबी की बात की जाए तो यहाँ पे देखिए माइक्रो यूएसबी है और ये जो है यहाँ पे भी मेटल का यूज किया गया। ये देखिए ये मेटल है, ठीक है। और ये आराम से इसमें लगेगा। ये जो है माइक्रो यूएसबी है, माइक्रो यूएसबी होने के कारण आराम से इसमें सेट हो जाता है, ठीक है। माइक्रो यूएसबी है, अगर आपका फ़ोन माइक्रो यूएसबी में है तो आप इसे ले सकते हैं। ये टाइप सी आईफोन ये भी डाटा केबल आती है, तीनों में ये होता है। आपको जो आपके पास फ़ोन है उसके हिसाब से आप इसे ले सकते हैं। चार्जिंग की बात की जाए तो 3.4 एम्पेयर है, तो ये प्रॉपर फास्ट चार्जिंग है। मैंने चार्ज करके देखा, चार्जिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा और रिस्पॉन्सिव है और आउटपुट काफ़ी ज़्यादा मतलब ऑसम है। तो ये छोटी सी अनबॉक्सिंग थी। अगर आपको पसंद आई ये वीडियो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा।
क्योंकि इस चैनल पे इसी टाइप से बहुत सारे वीडियो आते रहते हैं, अनबॉक्सिंग, गैजेट्स की रिव्यू वगैरह। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइए दोस्तों, और बेल आइकन भी हिट कर दीजिएगा ताकि इस टाइप से जो भी वीडियो बनती है उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।